सुबह मंदिर के कपाट खुले और भगवान जगन्नाथ के वस्त्र फटे हुए थे। आंखों के पास खरोंच थी, पर मंदिर में कोई आया ही नहीं था। तो फिर रात में भगवान कहाँ गए थे? पूरी धाम में एक रात की बात है। अंतिम आरती के बाद पुजारी जी ने नियम अनुसार मंदिर के कपाट बंद कर दिए। चारों ओर शांति थी। दीपों की लौ धीरे धीरे शांत हो चुकी थी। लेकिन अगली सुबह जब पुजारी कपाट खोलने पहुंचे तो वे स्तब्ध रह गए। भगवान जगन्नाथ जी के वस्त्र फटे हुए थे, धागे लटक रहे थे और करुणा से भरी उनकी आंखों के पास हल्की सी खरोच थी। घबराए हुए पुजारी ने कांपती आवाज में पूछा, प्रभु ये कैसे हुआ? तभी दिव्य स्वर में भगवान जगन्नाथ जी ने उत्तर दिया, पुरी में एक माली की बेटी रहती है, उसका नाम है राधा। हर रात वह वन में बैंगन तोड़ते हुए गीत गोविंद गाया करती है। उसकी भक्ति इतनी सच्ची, इतनी निष्कपट है कि मैं हर रात उसकी आवाज से आकर्षित होकर अनजाने ही उसके पीछे पीछे चल पड़ता हूँ। रास्ते की झाड़ियों के कांटे मेरे वस्त्र फाड़ देते हैं, मेरे शरीर को छू जाते हैं, लेकिन मुझे कोई पीड़ा नहीं होती, क्योंकि उस क्षण मैं उसकी भक्ति में पूरी तरह लीन होता हूँ। यह सुनकर पुजारी की आंखें भर आईं। उन्होंने तुरंत राधा को मंदिर बुलाया। स्नेह से बोले, राधा बेटी, अब से तुम यही गीत गोविंद प्रभु के सामने गाया करो। राधा ने सिर झुका लिया और मंदिर में गीत गोविंद गाने लगी। गाते गाते उसकी आंखें भीगने लगीं। आवाज कांप रही थी, लेकिन भक्ति अटूट थी। धीरे धीरे वह आगे बढ़ी। आंखों में आंसू लिए प्रभु जगन्नाथ जी को गले से लगा लिया और उसी क्षण भगवान जगन्नाथ जी भी अत्यंत भावुक होकर उसे अपने हृदय से लगा लेते हैं। अचानक राधा की सांसें थम जाती हैं। चेहरा शांत है, होंठों पर हल्की सी मुस्कान, मानो कोई बच्ची अपने पिता की गोद में सुकून से सो गई हो। राधा उसी दिव्य आलिंगन में मुक्त हो जाती है। उसकी आत्मा प्रभु की गोद में विलीन होकर एकाकार हो जाती है। पुजारी की आंखें भर आईं, क्योंकि उन्होंने प्रत्यक्ष देख लिया था, जहां भक्ति निर्मल होती है वहां भगवान स्वयं भक्त को मुक्त करने धरती पर उतर आते हैं। अगर इस कथा ने आपके मन को छुआ हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। ऐसी ही दिव्य और भावपूर्ण कथाओं के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इस कथा को अपने परिवार और मित्रों के साथ शेयर करें, ताकि भक्ति का यह भाव औरों तक भी पहुंचे। और कमेंट में लिखिए, जय जगन्नाथ।